इम्यूनिटी बूस्टिंग इंग्रेडिएंट्स, वैदिक स्टाइल ऑफ कुकिंग, घड़े के अंदर खाना बनाना जो पौराणिक तरीके से, जिसमें न्यूट्रिएंट वैल्यू बरकरार रहती है, धीमी आंच पे, एंड कोई भी प्रेजर्वेटिव चीज़ नहीं यूज़ कर रहे, सिर्फ नेचुरल इंग्रेडिएंट्स, मसाले भी खड़े मसाले लेके खुद पीस रहे हैं। दिस इज द बेस्ट थिंग अबाउट दिस वैदिक थाली, ओनली अवेलेबल इन वेज। ओनली अवेलेबल इन वेज। ओनली अवेलेबल इन वेज। पर पर्सन कॉस्ट? पर पर्सन मतलब 250, क्योंकि 499 की थाली है प्लस टैक्सेस। बैंगन तो दोनों ही खाने पड़ेंगे पूरे। Are you serious? आंटी ने क्या खा के पैदा किया था तुझे? पालक पनीर। और लोगों ना? हाँ, तुम तो 4 लोगों को 4 थाली खिला दो, हमसे तो ना खाई जा रही। मेरे भैया मम्मी ने खाई। ओफ। I don't want to see this lady. I'm gonna do it. खाना भी पौष्टिक है, टेस्ट भी अच्छा है, लाइट टू ईट है, डाइजेस्ट भी इजीली हो जाएगा, लेकिन टेस्ट के ऊपर बहुत ध्यान रखा हुआ है। Are you ready? Yes. Let's dig in. Let's dig in, guys. We can't wait to try this amazing Vedic thali. स्पेशल जगह है आर्डर 2.1 और आप को पता ही होगा कि ये कनॉट प्लेस में है। जब हम लोगों ने एंट्री किया था वहाँ पे हमारा टेम्परेचर चेक हुआ, हम लोगों ने सैनिटाइज किए हाथों को, इसलिए मास्क नहीं पहना क्योंकि हम सैनिटाइज करके आए हैं खुद। मास्क पहना था हमने अभी बस हमारे प्लेट पे खाना आने वाला है और मास्क पहन के खा नहीं सकते हैं। Obviously. खाना एंड सबसे इम्पोर्टेंट बात कि ये एक्सपेंसिव नहीं है, सिर्फ 499 प्लस टैक्स है। एंड इफ यू आर हैविंग दिस थाली, अगर आप ये थाली खा रहे हैं तो आई थिंक अगर 2 लोग आते हैं तो यू कैन इजीली शेयर और इतना ज्यादा टमी फुल भी नहीं होगा। लेकिन क्योंकि हम लोग अलग अलग थाली खा रहे हैं बिकॉज इट्स अ कॉम्पिटिशन। I like how she says it. I hope she wins it also like that. Cheers. हो गया क्या? Cheers. अच्छा सॉरी। Cheers. Cheers. चल begin. मैं जरा समझना चाह रही हूँ पहले। जखिया वाला आलू मैं खा चुकी हूँ। वाओ, व्हाइट मक्खन, आई लव इट। दाल इज सो गुड। यार ये बहुत टेस्टी है। पहले मुझे ये बता, तू मुझसे पहले खाएगी या पूरा खाना खत्म करेगी? देखो ये मेरी स्ट्रेटेजी है, पहले तो मैं बैंगन। ओह सिर्फ 2 रोटी है, which is good. There's just 2 rotis. You can see. This is the लच्छा. अच्छा पराठा। This is लच्छा पराठा. Where's my मक्खन? मैं मक्खन से melted guys. मजा आ जाएगा। पर यार देख जो भी है, 2 बैंगन डन। 2 बैंगन डन। और मुझे मजा आ रहा है। अरे भाई अंदर ही नहीं जा रहा गले के, खाना अटक गया ऐसा लग रहा है। पानी भी पेट मत भरो प्लीज। दिस पालक इज गोइंग डाउन माय esophagus वेरी स्मूथ। फिगर नहीं, ईसोफेगस। ये क्या होता है? गला गीला करना है मुझे। गला गीला। ओह गॉड। ओके इट्स डिफिकल्ट। मेरा राइस भी खत्म होने वाला है वैसे। भाई साहब जरा हो, थोड़ी सी हिम्मत तो आई है। आ गई हिम्मत? थोड़ी सी हिम्मत आई है। ओह गॉड। स्टॉप मेकिंग दिस नॉइजेस। बस मजा आ रहा है। नाउ क्लीन। नहीं, आई वांट ये तू पूरा निकले। मैं निकलूं? बहुत टाइम लगेगा, बहुत टाइम। हंस देना थोड़ा। सोच रही है बेचारी क्या करूं, कहाँ से छोड़े कहाँ से खाए, थोड़ा खाली लगे उसका प्लेट। और ये मैं जीत की तरफ बढ़ती हुई। कहाँ की जीत? कहाँ से आ रही हो पहले बताओ, कितने दूर से आ रही हो? मेरी दाल खत्म हो चुकी है, ठीक है? और आगे आगे बताओ क्या खत्म हुआ है? मेरे बैंगन भी खत्म हो चुके हैं। मेरा पेशेंस खत्म हो गया। हेलो सर। आप लोग खा रहे थे इतनी बड़ी बड़ी थाली? आई एम डन, आई वन। Guys, look at her plate. Look at my plate.
Look at her face. तो अच्छा है, 2 लोग मिलके ना एक थाली को आराम से खा सकते हैं, पेट भी भर जाएगा और सेहत के लिए भी अच्छी ही है। Yes, everything is followed, social distancing and हर चीज़ कोरोना के लिए जो भी precautions है सब फॉलो किया जा रहा है, इसीलिए हम लोग आए हैं खाने के लिए इतने दिनों बाद। We had a great time guys. Stay tuned and Priyanka you have to say what you say. उसका favorite part. Yes, I can't wait. Say it. Okay, so we had a lot of fun. I hope आपको भी देखने में मजा आया होगा। ये खाना देख के आपका भी दिल ललचाया होगा और अगर नहीं भी ललचाया भी, जो भी है, ये वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। टिल देन बाय बाय। ABP न्यूज़ आपको रखे आगे।